दोस्तों ये बोतल थोड़ी सी टूट गई थी, तो ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थी। तो मैंने सोचा इसको ठीक करने के लिए क्या किया जाए। तो इसको कवर करने के लिए मैंने सोचा क्यों ना इस पर पेंट किया जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं व्हाइट एक्रिलिक कलर ले रही हूँ और सबसे पहले इसी से पेंट करूंगी, क्योंकि व्हाइट कलर करने से बोतल को एक बेस मिल जाता है। इसके ऊपर मैं जो भी कलर करूंगी वो बिल्कुल भी डल नहीं दिखेगा। व्हाइट एक्रिलिक कलर करने के बाद मैंने व्हाइट में थोड़ा सा ब्लैक कलर मिलाकर ग्रे बना लिया और इसके कोनों कोनों में पेंट कर दिया। इसके बाद मैंने लाइट ग्रीन कलर लेकर पत्तियां बनाई और उसके अंदर येलो कलर कर दिया और तैयार हो गई हमारी बोतल। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये बोतल कैसी लगी।